अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है मोहम्मद आरिफ और मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस चैनल कार टिप्स एंड सॉल्यूशंस में। जैसा कि आपको पता है कि हमारा चैनल जो है मुख्तलिफ़ किस्म के प्रॉब्लम्स को और उसके सॉल्यूशंस को हल करने के लिए, और साथ में मेरे काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स ऐसे हैं जो मुझसे पूछ रहे होते हैं कि हम काबली स्पेयर पार्ट्स कहाँ से ख़रीदें। तो आज मेरा गुज़र जो है ना पिंडी की एक काबली मार्केट से गुज़र हुआ जिसका नाम कच्चा स्टाफ है, और यहाँ पे जो है ना तमाम कंटेनर्स माल जो है ना आता है और इंतहाई सस्ते दामों में मार्केट से आपको मिल सकता है। हर किस्म की गाड़ी का, चाहे बड़ी से बड़ी गाड़ी हो, छोटी से छोटी गाड़ी हो, यहाँ से आपको उसका इंजन, बम गियर समेत मुख्तलिफ़ रेट पर मिलेगा। तो आज हम एक गोदाम में खड़े हैं जो कि जिनका नाम है आजी ज़हीर गोदाम है इनका, और यहाँ पे हमें कुछ ऐसे अच्छे इंजन मिले हैं जिनका हमारा दिल किया कि हम आपके साथ इनके इंजन्स की वैल्यूज़ हम आपके साथ शेयर करें। तो चलते हैं, देखते हैं कि यहाँ पर हमारे पास क्या कुछ है। और साथ में हमारे भाई हैं। इस इंजन का क्या नाम है? ये बजान 3Y के डॉटसन में आता है। ये 3Y डॉटसन का इंजन है, मुकम्मल गियर समेत है और काबली इंजन है, मुकम्मल पैक इंजन है। और इसकी वैल्यू क्या है जी, प्राइस क्या है इसकी? ये सर 1,30,000 1,30,000 में देने ये मिल जाता है। और इसके बाद हमारे पास ये इंजन है, होंडा फिट का न्यू मॉडल है। ये हाइब्रिड इंजन है, मुकम्मल आपको मिलेगा और ये बहुत ही अच्छी कंडीशन में बिल्कुल पैक माल होता है। तकरीबन ये 3 लाख रुपए के लगभग जो है ना आपको ये इंजन मिलेगा। इसके अलावा आपको मज़ीद भी इंजन हम आपको साथ शेयर करते हैं। ये प्राडो 3400 सीसी का इंजन है जो कि ट्विन कैम है, डबल हेड है इसमें और 6 सिलेंडर हैं। ये इंतहाई मशहूर इंजन है और इसकी पिक तो सबको पता है, जो प्राडो के लवर्स हैं उन्हें पता है कि 3400 सीसी जो है ना किस तरह चलती है। इसके बाद अगर आगे हम चलें तो यहाँ पे ये हमारे पास तमाम रेंज जो है ना पासों की पड़ी हुई है। ये आप सारे देख सकते हैं, मुकम्मल जो है ना पासों के काबली इंजन पड़े हुए हैं, जो कि अगर आप मेरा मशवरा ये होता है कि आप इंजन खोल के उसे ओवरऑल कराने से बेहतर है कि आप इसे जो है ना इसकी हेड असम्बली मुकम्मल चेंज कर दें, तो कम से कम ख़र्चा आता है। और ओवरऑलिंग में ये है कि कोई गारंटी नहीं होती, 5-6 महीने बाद जो है ना फिर ये ख़राब हुआ होता है। इसके बाद यहाँ पर हम आएंगे, ये जी ये इंजन है हमारे पास। ये इंजन कैमरी का मुकम्मल पैक इंजन है और इसकी प्राइस क्या है भाई? तकरीबन 1.5 लाख के लगभग है। ये कैमरी का पुराना मॉडल है, 1.5 लाख रुपए के लगभग आपको ये मुकम्मल इंजन मिलता है। अच्छा, गियर बक्स के समेत, वायरिंग समेत और मुकम्मल एसेसरीज़ के समेत आपको ये इंजन मिलता है। इसमें कोई चीज़ निकाली नहीं होती। जनरेटर और साथ में जो है ना एसी, तमाम किस्म के जितने भी सामान हैं, ये अब हमारे पास पैक इंजन पड़ा हुआ है। ये देख सकते हैं आप, होंडा इनबॉक्स न्यू मॉडल 19 मॉडल। ये 2019 होंडा इन बॉक्स का इंजन है जो कि बिल्कुल पैक है। यहाँ से आप देख सकते हैं कंडीशन इसकी। 2019 होंडा से प्राइस दे इसकी सर 1.5 लाख। ये तकरीबन आपको जो है 1.5 लाख रुपए तक की जो है ना इसकी प्राइस है। इसके बाद हम मोस्ट वांटेड जो इंजन्स हैं जो पाकिस्तान में और हमारे शहरों में चलते फिरते आपको नज़र आएंगे, जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। इनको जनरेटर्स में भी यूज़ किया जाता है और 86 करोला ले लें आप, इंडस करोला ले लें, सब में ये इंजन है। वाहिद इंजन है पाकिस्तान का जो अभी तक चल रहा है और बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, जिसे 16 वाल इंजन भी कहा जाता है। ये तमाम रेंज जो है 16 वाल की पड़ी हुई है। और ये आपको होंडा सिटी अप मॉडल है। ये होंडा सिटी अप मॉडल का इंजन है, 4 कोयलों वाली। ठीक हो गया। ये इंजन भी, इसका क्या प्राइस है होंडा सिटी की जी? और इसका 70,000। ये तकरीबन 70,000 रुपये की जो है लगभग आपको ये इंजन मिलेगा। ये मुकम्मल पैक है। यहाँ पे अब हमारे पास कुछ और इंजन में ये बड़ी गाड़ियों का इंजन सारे पड़े हुए हैं। ये सिटी पुराना मॉडल। ये होंडा सिटी पुराना मॉडल, आपको पता है होंडा सिटी जो है ना बहुत अच्छी चली है पाकिस्तान में, ज़्यादा इसको सराहाया गया। पुराना मॉडल जिसे हम चूहा शेप भी कहते हैं। ठीक हो गया। 8 प्लग इसमें लगे हुए होते हैं। इसका इंजन जो है ना कभी भी ना खुलवा के ओवरऑल कराएं। बेहतर ये होता है कि आप इसकी हेड असम्बली चेंज कराएं या पूरा इंजन आप चेंज कराएं। इसके इंजन की क्या प्राइस है जी? इसकी सर 60,000। ये इसका इंजन आपको 60,000 में पड़ेगा। अगर जबकि होंडा सिटी का अगर इंजन आप ओवरऑल कराएं तो इसके ऊपर 60,000 रुपये लग जाता है। तो बेहतर ये कि आप इसके जो है मुकम्मल इंजन अगर काबली मिल जाए आपको, और यहाँ से आपको मिलेगा यकीनन, तो वो बेहतर होता है। ये हमारे पास इंजन है जी एक्जियो का।
एक्सयू का मुकम्मल पैक इंजन है, काबली इंजन है। एक्सयू भी पाकिस्तान में हमारे पेशावर साइड पे KPK में बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा चल रही है और बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। यहाँ पे आपको इंजन मिलेगा। ये आपको होंडा CL7 CL9 के मुकम्मल पैक इंजन विद वायरिंग और कंप्यूटर्स के साथ आपको मिलेंगे। किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होती, लगाएं और इंस्टॉल करें और चलाएं, कोई इस तरह की टेंशन नहीं। ये हम आपके जो है ना एक गोदाम की जो है ना आप शेयर कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे जो है ना पूरी मार्केट इस चीज़ों से भरी हुई है। और ये जो है ना तमाम रेंज जो है 16 वाल की है। ये तमाम रेंज 16 वाल की है। ये इंजन आपको देख रहे हैं, ये टर्बो, ये सादा इंजन है। ठीक हो गया जी। और ये स्विफ्ट लियाना का इंजन है, एक इंजन। ठीक है। और ये प्रियस का पुराना मॉडल है। और ये प्रियस का पुराना मॉडल है। अच्छा, मुझे ये ज़रा बताइएगा कि ये जो 16 वाल के इंजन है, चूँकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, आपको पता है 86 में भी ये लगते हैं और इंडस में भी ये लगते हैं, जनरेटर में भी यूज़ होते हैं। गियर बक्स के बगैर इसका क्या प्राइस है? सर गियर बॉक्स से बगैर तकरीबन ये काबली इंजन आजकल है कोई 90,000 लाख रुपए का। गियर बक्स के बगैर जो है ना ये इंजन आपको 90,000 और 1 लाख रुपए में जो है ना 1500 सीसी आपको इंजन मिलेगा। और अगर गियर बक्स के साथ मुकम्मल इंजन आप लेते हैं तो 1,25,30 1,25,30 1,25,30 के लगभग जो है ना आपको 16 वाल का इंजन मिलेगा। 1500 सीसी विद वायरिंग विद कंप्यूटर आपको मिलेगा। ठीक प्रियस का ये प्रियस का इंजन है। प्रियस में भी आता है, ये कोरोला में 12-13 मॉडल में, ये मुख्तलिफ गाड़ियों में है। ये प्रियस में भी ये इंजन है। ये न्यू मॉडल में भी आया और काफ़ी गाड़ियों में है। फील्डर में भी, ये कोरोला के बाकी ये कोरोला के जो है ना जो 2013-14 में जो 1.6 है, नहीं ये 1.8 है, 1.8 है 1800 ये जी हाँ, ये 1.8 इंजन है, बिल्कुल 2ZR इंजन है ये। और इसकी क्या प्राइस है जी? ये सर 1.5 लाख, ये तकरीबन 1.5 लाख रुपए तक का जो है ना यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जी, जो कि हम आपके साथ शेयर करना चाह रहे थे कि बहुत सारे मेरे नाजरीन थे जो कह रहे थे कि हम सामान कहाँ से ख़रीदें। तो ये कच्चा स्टॉप रावलपिंडी शहर है। कच्चा स्टॉप जो है ना ये आपको IGP रोड के ऊपर जो है ना ये उस्मानाबाद के नाम से जो है ना जगह है। अगर आप गूगल कर लें तो आपको बाकायदा जो है ना इस जगह का मुकम्मल एड्रेस मिल जाएगा। और ये आजी ज़हीर साहब हैं, उनका गोदाम है। तो मैं ज़रूर प्रेफर करूँगा कि अगर आपको इंजन वगैरह अगर चाहिए हो तो यहाँ से ख़रीद सकते हैं। मैं कार्ड भी शो करा लेता हूँ कि यहाँ से अगर आपको नंबर चाहिए हो तो आप नंबर के ऊपर कॉल करके तो इनसे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं जी। तो ये था आज की वीडियो, जिसमें मेरी कोशिश ये रही कि मैं आपको बेहतर से बेहतर जो है ना इंजन्स का प्रीव्यू करा सकूं। और अगर आपकी ज़रूरत हो तो आप यहाँ पे आके बिला खौफ व ख़तर यहाँ से जो है ना आप अपना इंजन ख़रीद सकते हैं। कार टिप्स एंड सॉल्यूशंस आपसे इजाज़त मांगता है। शुक्रिया।